نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فكهنا في الدين رب زدني علما اللهم أرنا الحق حقا اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا آمين ثم آمين شرع كتاب الغسل الحمد لله آج ہم اپنے اس منڈے سے ویڈنسڈے منڈے ٹیوزڈے یہ ٹو ڈیز سیشن میں آج ہم اپنی اگلی کتاب کا آغاز کر رہے ہیں. کتاب الوضو ہم سب نے مکمل کی. اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین. الطہور شطر الایمان, طہارت نصف ایمان ہے. اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن اور حدیث کے ذریعے پاکی اور طہارت کے تین بنیادی طریقے سکھائے. سب سے چھوٹا, آسان, سہل اور سب سے فریکوینٹلی کیا جانے والا طریقہ وضو. الحمدللہ کتاب الوضو ہم نے مکمل کی. دوسرا نسبتاً زیادہ لمبا اور اس سے زیادہ انفریکوینٹلی کیا جانے والا عمل اور طریقہ غسل. اور پھر ایک بہت ہی مختصر لیکن بہت مخصوص حالتوں میں کبھی کبھی ایک مشروط طریقے سے کیا جانے والا عمل, تیمم. انشاءاللہ کتاب الغسل کے بعد کتاب التیمم کا مطالعہ بھی جاری رہے گا. غسل غین سین لام غسالہ, اس کا مطلب ہے دھونا, ٹو واش. غسل اسم مصدر ہے اور اس کا مطلب ہے پانی کا جسم کے اعضاء یا باڈی پارٹس پر جاری ہونا یا بہنا. غسل شرعی اصطلاح میں اس مخصوص طریقے سے سارے جسم کو کچھ مخصوص حالتوں میں ایک مخصوص طریقے اور مخصوص ترتیب کے ساتھ جسم کو دھونا اور پانی کا بہانا, اس کو شرعی اصطلاح میں غسل کہا جاتا ہے. میں پھر دہرا رہی ہوں, مخصوص حالتوں میں ایک مخصوص طریقے سے اور مخصوص ترتیب کے ساتھ سارے جسم, سر, بالوں, سارے جسم کے اعضاء کو دھونا اور پانی کا بہانا, یہ شرعی اصطلاح میں غسل ہے. جب غین اور سین کے اوپر پیش ہو تو اس کا مطلب وہ پانی ہے جسے دھویا جاتا ہے. جب غین کے نیچے زیر ہو تو اس سے مراد وہ چیز ہے جس سے ملا کر دھویا جاتا ہے. اور غسال سے مراد وہ پانی ہے جو بہنے والے پانی کو نچوڑنے سے نکلتا ہے. اغتسال, تغسیل, یہ اہتمام اور متعدی کے لیے استعمال ہوتا ہے. کتاب الغسل میں احادیث پڑھنے اور احکامات کو سمجھنے سے پہلے میں کچھ بنیادی سا تصور خلاصے کی شکل میں بتا دوں گی تاکہ وہ آج کے سبق میں ذہن نشین ہو جائیں. وہ باتیں, کچھ سوالات جن کے جوابات ہمیں جاننے ضروری ہیں, اور پھر ان کو سمجھنے کے بعد, اس خلاصے سے گو تھرو کرنے کے بعد
हम जब अहादीस पढ़ेंगे तो इस खुलासे की तशरी और तौजी अहादीस की रूह से होती जाएगी, तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो फिर रीऑगमेंट हो जाएंगी इंशाल्लाह। गुस्ल कब करना फ़र्ज़ है? जनाबत यानी अजवाजी ताल्लुक और जिस्मानी ताल्लुक सोहबत के बाद, चाहे अंजाल हो या ना हो, महज दखूल पर भी गुसल वाजिब है। एहतलाम, मनी का खारिज हो जाना, एहतलाम मर्द व जन जिसको भी हो, उसके बाद गुसल वाजिब है। मनी का खारिज होना भी गुसल को वाजिब कर देता है। हैज से पाक होना, निफास यानी डिलीवरी या वज़ाए हमल के बाद जो कुछ मखसूस दिनों में ब्लीडिंग होती है, उससे भी पाक होना, हैज और निफास से पाकी के बाद भी गुसल वाजिब है। इसी तरह इस्तहाज़ा में हैज के अलावा जो खून जारी रहता है, इंशाल्लाह हैज और इस्तहाज़ा पे वजाहत से बात होगी, मुस्तहज़ा खातून भी, उसके लिए भी गुसल वाजिब है। और फिर मैयत को गुसल देना, कोई मर्द या कोई खातून जब किसी मैयत को कफन से पहले गुसल देता है तो उसके बाद गुसल मुस्तहिब है, अफजल है कि गुसल लिया जाए और इस्तहबाब का मामला होगा, लेकिन गुसल वाजिब नहीं है। मैयत को गुसल देने के बाद वुजू वाजिब है लेकिन गुसल मुस्तहिब है। तो लिहाजा ये कुछ हालतें हैं जिसमें गुसल करना वाजिब है। गुसल की कुछ हालतें जिसमें अगर गुसल के लिए पानी मुयस्सर नहीं है या पानी का इस्तेमाल करना ज़रा रसा है, तो वुजू की तरह गुसल के लिए भी तयम्मुम कफायत करेगा, यानी तयम्मुम इज गोइंग टू बी सफिशिएंट फॉर इवन गुसल। गुसल का तरीका बहुत सिंपल और सीधा साधा सा है। इसमें एक मखसूस तरतीब है और उस मखसूस तरतीब ही को लेकर गुसल किया जाएगा। उस तरतीब के अंदर कोई और अमल शामिल नहीं किया जाएगा। जैसे मैंने आपको किताबुल वुजू में भी बताया था कि वुजू में जो तरतीब बता दी गई है उसी तरतीब को जारी रखा जाएगा। हालांकि वुजू के साथ हमने आखिरी हदीस में ये पढ़ा कि मिसवाक करना कितना अफजल है, लेकिन वो मिसवाक वुजू के दरमियान, द टाइम व्हेन वी आर लाइक हम कुली कर रहे हैं, उस वक्त मिसवाक सुन्नत से साबित नहीं है। और मुंह धोते वक्त साबुन लगाना या फेस वॉश करना या हाथों को हैंड वॉश लगाना वुजू के दौरान नहीं है, यानी वुजू से पहले होगा या वुजू के बाद होगा। सो सिमिलरली गुसल के दौरान जो तरतीब हदीस और सुन्नत से वजा की जाएगी उसके दरमियान कोई और अमल शामिल नहीं किया जाएगा। सर को धोते वक्त सर के बालों का शैम्पू करना, चेहरा धोते वक्त फेस वॉश, जिस्म के ऊपर पानी डालते वक्त बॉडी वॉश, पाँव को धोते या हाथों को धोते हुए मैनीक्योर या पेडीक्योर का करना ड्यूरिंग शरई गुसल पाकी, ये चीज़ें बीच में ऐड नहीं की जाएंगी। ये यहाँ पहले होंगी और इन चीज़ों से फारिग होने के बाद फिर पाकी का गुसल होगा। और यहाँ इस्तंजा वॉइडिंग और रफाए हाजत के बाद, इस्तंजा करने के बाद वुजू और गुसल और उसके बाद बाकी मामले। तरतीब को मद्देनजर रखा जाए, रासे के तौर पर तरतीब बताती जाऊंगी और इंशाल्लाह यही तरतीब हमें हदीस और सुन्नत के वाक्यात में भी
ऐसे ही मिन्नोअन नजर आएगी। गुसल से पहले रफाए हाजत या वॉइडिंग, उसके बाद इस्तंजा, इस्तंजा के बाद दोनों हाथों को घुट तक धोना, क्योंकि गुसल से पहले हाथों को धोना, बर्तन में हाथ डालने से पहले हाथों को धोना हदीस और सुन्नत से साबित है। और फिर हाथों को धोने के बाद, जैसे वुजू से पहले भी हाथ को धोना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, हाथ धोने के बाद जैसे नॉर्मल वुजू किया, जैसे नमाज के लिए हमने किताबुल वुजू में वुजू का तरीका सीखा, वैसे ही वुजू किया जाता है। लेकिन ये पाकी और तहारत के गुसल से पहले जो वुजू होता है उसमें मुस्तहब होगा कि कुली करते वक्त पानी अच्छी तरह हलक तक ले जाएं। ये वाजिब नहीं है, इसके बगैर भी वुजू और गुसल हो जाएगा, लेकिन इस्तहबाब का मामला होगा और ये मुस्तहब होगा कि गुसल से पहले जो वुजू है उसमें कुली करते वक्त अच्छी तरह से पानी हलक तक जाए और नाक में पानी चढ़ाते वक्त अच्छी तरह नाक की हड्डी तक पानी ले जाए। मैं फिर बता रही हूं ये वाजिब नहीं है, लेकिन ये मुस्तहब और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुअक्कदा से साबित है। नमाज की तरह वुजू करने के बाद पांव, जो वुजू में धोना आखिरी अमल है, पांव धोए भी जा सकते हैं और पांव धोने को छोड़ के भी किया जा सकता है, दोनों तरीके। ये वुजू का अमल अपनाने के बाद फिर गुसल है। गुसल की तरतीब जो हदीस से साबित है, पहले सर का धोना, सर के बालों में अच्छी तरह से उंगलियों से खलाल करना कि बालों में कोई एक बाल बराबर इलाका भी खुश्क ना रह जाए, और इसको तीन दफा धोना भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित है। ये तीन दफा धोना, पूरे सर को भी तीन दफा धोया जा सकता है या सिर के हिस्से करके उनको भी तीन दफा हिस्सों में धोया जा सकता है। सर के दरमियान वाले इलाके को तीन दफा, फिर दाएं वाले को तीन दफा और फिर बाएं वाले को तीन दफा, या दाएं हिस्से को तीन दफा और बाएं हिस्से को तीन दफा, और या पूरे ही सर को एक दफा, फिर दूसरी दफा, फिर तीसरी दफा। ये तीनों तरीके सर को तीन दफा धोने के हदीस और सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं। जितना एहतमाम ज्यादा होगा उतना यकीन पाकी और तहारत का बढ़ता जाएगा। सर को धोने के बाद जिस्म को धोना, जिस्म पर पानी का बहाना और साथ मलना ताकि कोई बाल बराबर इलाका खुश्क न रह जाए। पहले दायां जिस्म आगे से फिर पीछे से, फिर बायां जिस्म आगे से और पीछे से, ये सब तीन तीन दफा धोने से अलग अलग, ये एहतमाम और ये यकीन हो जाएगा कि कोई जिस्म का बाल बराबर इलाका या हिस्सा भी खुश्क नहीं रह गया। ये एहतमाम का एक तरीका है, जिस्म को मुख्तलिफ हिस्सों में अलग अलग बांट के तीन दफा धोने का एहतमाम करना। इस दौरान अगर किसी ने नोज पिन पहना है तो उसको हिला लेना, कानों में कोई टॉप्स वगैरह पहने हैं तो उनको भी हिला लेना, रिंग, कोई और इस किस्म की चीज जो हमारे बॉडी की स्किन के साथ क्लिंग कर रही है और टाइटली लगी हुई है, इस परेशानी में कि अगर इसको हिलाया ना गया तो उसके नीचे की स्किन और खाल खुश्क रह जाएगी और तर नहीं होगी, तो उन चीज़ों को और उन ऑर्नमेंट्स को और ज्वेलरी की चीज़ों को हिला लेना बेहतर होगा। सर के बाल
और मर्दों की दाढ़ी, इसका हलाल करना, बालों के नीचे की जड़ों को तर करने के हवाले से हदीस से साबित है। गुसल जिस्म के हिस्सों को धो लेने के बाद, फिर अगर वुजू के बाद पांव नहीं धोए थे तो सुन्नत से ये तरीका भी साबित है कि गुसल की जगह से ज़रा सा हट के फिर पांव को धो लेना। तो पांव गुसल के बाद भी धोए, वुजू के बाद भी धोए जा सकते हैं, और या वुजू के बाद पांव के धोने का अमल छोड़ के इसको गुसल के एंड तक मुअख्खर और पोस्टपोन भी किया जा सकता है। ये दोनों तरीके सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं। गुसल तन्हाई में करना, पर्दे के एहतमाम के साथ करना सुन्नत और हदीस की ताकीद से साबित है। तन्हाई, पर्दा, खिलवत, इसके अलावा गुसल और वैसे भी बैतुल खला में गुफ्तगू करना और बातचीत करने से परहेज़ करना, हत्तुल इम्कान परहेज़ करना, ये भी ज़रूरी है। गुसल को बग़ैर वजह के तूल नहीं दी जाएगी, बग़ैर वजह के लंबा करना ये भी पसंदीदा नहीं है। पीछे हम पढ़ चुके हैं कि कम से कम एक सा पानी मिनिमम अमाउंट ऑफ पानी है जिससे गुसल किया जा सकता है। तो लिहाजा ये गुसल के हवाले से कुछ बुनियादी सा खुलासा था जो मैंने इब्तिदा में शेयर कर लिया। अब इंशाल्लाह आप इस समरी और ख़ुलासे को मद्देनज़र रखिएगा और इंशाल्लाह इसकी कॉन्फर्मेशन आपको इन अहादीस से मिलती जाएगी। बाब नंबर एक, गुसल से पहले वुजू करना। हदीस नंबर 185, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गुसल जनाबत करते तो पहले दोनों हाथ धोते, फिर नमाज के वुजू की तरह वुजू करते, बाद अज़ा अपनी उंगलियां पानी में डालकर बालों की जड़ों का खलाल करते, फिर दोनों हाथों से 3 चुल्लू पानी लेकर अपने सर पर डालते, उसके बाद अपने तमाम जिस्म पर पानी बहाते। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाती ज़िंदगी, बिल्कुल आपकी प्राइवेसी, इंटिमेट ज़ाती पर्सनल ज़िंदगी, अज़वाजी मसाइल बयान और डिस्कस करती हुई नज़र आ रही। पाकी, तहारत, गुसल, जनाबत, मुबाशरत, ये वो तसव्वुरात हैं जो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बताती भी नज़र आती हैं। वो जो सहाबा इकराम ने फरमाया कि दीन का चौथा हिस्सा, 1/4 ऑफ द टीचिंग्स ऑफ इस्लाम, दीन का चौथा हिस्सा हमें अपनी माँ आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मिला। मैं फिर दोहरा रही हूँ, अत्तहूरु शतर अल ईमान, तहारत निस्व ईमान है। तो जब हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये पाकी, तहारत, गुसल, सोबत, हैस के मसाइल बताती हुई नज़र आ रही हैं, तो चौथा हिस्सा तो दीन का यहीं पे पूरा हो जाता है। शरा में कोई शर्म नहीं है, ये उम्मत के अफराद को पाकी तहारत के तरीके सिखाने के लिए ये मामलात और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निजी अजवाजी ज़िंदगी और पाकी और तहारत के मसाइल इसलिए बताए जा रहे हैं। पाकी और तहारत के तरीकों की डिटेल हमें कुरान में नहीं मिलती। कुरान में तो अल्लाह कहते हैं ना, इन्ना अल्लाह युहिब्बु तवाबीन व युहिब्बु मुतताखिरीन, लेकिन ये तहारत कैसे होगी? गुसल, वुजू, तयम्मुम, इन सारों की बारीकी के साथ डिटेलिंग और माइन्यूटेस्ट ऑफ अमल जो है वो हमें हदीस और सुन्नत से ही मिलता है। तो गोया दीन तहारत के बगैर नामुमकिन है और नामुकम्मल है। तो
तो दीन हदीस और सुन्नत के बगैर भी नामुकम्मल है। इस हदीस से पता चल रहा है कि पहले हाथ का धोना, वुजू से पहले भी हाथ का धोना सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है, और यहाँ पर भी बर्तन में हाथ डालने से पहले, गुस्ल से पहले भी हाथ का धोना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। फिर उसके बाद नमाज का सब वुजू, और मैंने आपको बताया हलक तक अच्छी तरह पानी ले जाना और नाक की जड़ तक पानी का चढ़ाना ये मुस्तहिब है, बालों का खलाल करना। और यहाँ क्या पता चल रहा है कि तरतीब को कायम रखना वाजिब है। जनाबत में गुसल वाजिब है। जनाबत के गुसल के लिए पहले रफाए हाजत, फिर इस्तिंजा, फिर नमाज का सा वुजू और फिर गुसल। अच्छा, एक और तसव्वुर, गुसल के दौरान बदन को मलना, क्या तसव्वुर है? क्या सिर्फ पानी बहाना इज गोइंग टू बी सफिशिएंट? लाइक हम शावर के नीचे खड़े हो गए और पानी पोर होता जा रहा है और जिस्म पे बहता जा रहा है, इज दैट गोइंग टू बी सफिशिएंट? या साथ उसको मलना और रब करना भी जरूरी है? इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफई और इमाम अहमद बिन हम्बल की राय यह है कि बदन का मलना मुस्तहिब है। तीन आयमा की राय, हनफी, शाफई और हम्बली राय में जिस्म का धोना तो वाजिब है, पानी का बहाना धोना वाजिब है, इंश्योरिंग के कोई हिस्सा खुश ना रहे, लेकिन साथ बदन का मलना वाजिब नहीं, मुस्तहिब है, तीन आयमा की राय में। इमाम मालिक की राय यह है कि बदन का मलना भी वाजिब है। असल बात यह है कि बालों की जड़ तक, जिस्म के एक एक बाल की जड़ तक पानी का पहुंचना जरूरी है। वो मल के करें या सिर्फ बहा के करें, इंश्योर ये करना जरूरी है। यहां पर एक और अमूमी तसव्वुर बताती चलूं जो लचक और छूट मजबूरी की हालत में है। अगर बाल ऐसे बंधे हैं या ऐसे बने हैं कि उनको खोलना बहुत मुशक्कत तलब है और बहुत वक्त तलब है, वक्त थोड़ा है या नमाज का वक्त जा रहा है और गुसल करना है, या बाल उलझे ही इतने हैं कि एक फर्द के लिए उस वक्त में वो खोलना मुश्किल ही नहीं, शायद नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल और नामुमकिन भी है। जैसे बहुत छोटी छोटी वो ब्रेडिंग कर दी जाती है, मीढ़ियाँ बना दी जाती हैं, आपने देखा होगा कि कुछ कौमों के अंदर ये रवाज होता है कि बालों की चुटियाँ, छोटी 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 ब्रेड्स और चुटियाँ बना दी जाती हैं, गूंध दिए जाते हैं, इसको बालों को गूंधना कहते हैं, ब्रेडिंग या गूंधना। ऐसी हालत में या कुछ और हेयर स्टाइलिंग जैसी ऐसी होती है कि उसको खोलना मुश्किल होता है, तो एक लचक और छूट मौजूद है कि जनाबत के गुसल में ऐसी हालत में जब बाल गूंधे गए हैं और उनको उस अर्जेंसी में खोला नहीं जा सकता, तो जनाबत के गुसल में बालों को खोले बगैर अगर ये इंश्योर किया जा सके कि बालों की जड़ों में से कोई जड़ खुश्क नहीं रह जाएगी उस बंधे हुए हालत में भी, तो जनाबत के गुसल में बाल, ऐसे बाल ना खोले बगैर भी गुसल हो सकता है। ये सिर्फ जनाबत के लिए, क्योंकि ये गुसल बहुत फ्रीक्वेंटली होगा तो इसमें ये छूट और लचक दे दी गई है। लेकिन हैज की नापाकी के बाद जो गुसल है उसके लिए हर हाल में बालों को खोलना जरूरी है। जनाबत की नापाकी के लिए ऐसी मजबूरी की हालत में एक छूट या लचक दे दी गई है, ब्रेडिंग, गूंदना, या जैसे आजकल एक ब्राइड है और वो बैक कॉमिंग कर दी जाती है और वो इतने बाल जुड़े हुए होते हैं कि उनका खोलना और ब्रश करना और कॉम करना पॉसिबल ही नहीं होता उस अकेली खातून के लिए उस मुशक्कत की हालत में, तो ऐसी हालत में अगर उसको कॉम आउट करने और खोले बगैर सिर्फ सर पर पानी ऐसे पोर कर दिया गया है कि बालों की जड़ों तक पहुंच जाएगा, तो खोले बगैर
मजबूरी की सालत में जनाबत के गुसल में बगैर खोले गुसल किया जा सकता है, लेकिन हर हाल में खोलना बहरहाल मुस्तखिब होगा हैज के और निफास के गुसल में, चूंकि इट इज समथिंग लाइक वेरी इनफ्रीक्वेंट। हैज का गुसल महीने में एक बार होगा और निफास का गुसल तो शायद जिंदगी में थोड़ी बार होगा, तो ऐसी हालत में बहरहाल बालों का खोलना जरूरी है। हदीस नंबर 186। हाँ जी, वैसे यहां पर एक और बात भी पता चल रही है, अगर आप ये हदीस नंबर 185 देखें तो यहां पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले वुजू किया है और फिर उसके बाद गुस्ल किया है, और यहां आपने पहले पांव नहीं धोए और पांवों को बाद में मुअख्खर किया है। हदीस नंबर 186। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जौजा मोहतरमा हजरत मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने फरमाया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुस्ल के वक्त पहले नमाज के वुजू की तरह वुजू किया लेकिन पांव नहीं धोए। यहाँ वही है जो मैं आपको बता रही हूँ, वहाँ आपने पहले पांव धोए लेकिन यहाँ पे आपने पांव का धोना पोस्टपोन और मौखर किया। पांव नहीं धोए, अलबत्ता अपनी शर्मगाह और जिस्म पर लगने वाली आलाइश को धोया। आलाइश का मतलब होता है समथिंग विच इज़ गंदगी है, नापाकी है, नजासत है, इम्प्योरिटी है। आपने अपनी आलाइश को धोया, फिर अपने ऊपर पानी बहाया, इसके बाद जाए गुसल से अलग होकर, यानी अपनी उस गुसल की जगह से हटकर अपने दोनों पांव धोए। आपका गुसल जनाबत यही था। अजवाज मुताहिरात बड़ी बारीकी और डिटेलिंग के साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाती अजवाजी मसाइल को खोल कर बयान कर रही हैं। शरा के मामलात में शर्म नहीं है। और अगर यहाँ पर आप देखें तो पिछली हदीस में हमने देखा था आपने पहले इस्तंजा और फिर वुजू, यहाँ पर पहले वुजू और फिर शर्मगाह को धोना या इस्तंजा करना। यहाँ पर आपने पहले पांव नहीं धोए और पांवों को गुसल के बाद धोया। सो ये तर्तीब में रद्दो बदल हदीस से साबित है। अमूमन वाक्यात में पहले इस्तंजा और फिर वुजू, यहां पर वुजू करने के बाद शर्मगाह को धोया जा रहा है। इस्तंजा के लिए पानी दाएं हाथ से बहाया जाएगा और मल्ला बाएं हाथ के साथ होगा, और इस्तंजा के बाद हाथ धोकर बर्तन में हाथ डाले जाएंगे। अब यहाँ पर वुजू के बाद इस्तंजा इमाम अबू हनीफा की कुछ इब्तदाई आरा से, इनिशियल कुछ राय हज़रत इमाम अबू हनीफा की ये है कि शर्मगाह को हाथ लगाने से वुजू नहीं टूटता, लेकिन अक्सर के नज़दीक वुजू टूट जाता है। आगे चलने से पहले एक और सवाल का जवाब मैं यहाँ पर डिस्कस करना चाहूँगी, क्या गुसल करने से वुजू खुद से खुद हो जाता है या गुसल के बाद वुजू करना ज़रूरी है? मैं ये पाकी के गुसल के हवाले से बात नहीं कर रही हूँ, नॉर्मल डे टू डे बात के हवाले से बात कर रही हूँ। इसमें तीन आरा हैं जो सख्ती और नरमी के हवाले से फ़र्क हैं। जो सबसे नरम तरीन राय है वो ये है कि जब हम रोज़मर्रा ज़िंदगी का गुसल, जो इस तरतीब में नहीं होता, आप गर्मी ख़त्म करने के लिए, मैल कुचैल दूर करने के लिए रूटीन में जो आप गुसल करती हैं, कुछ की राय ये है कि चूंकि गुसल में वुजू के सारे आज़ा तर हो जाते हैं, चार फ़राइज़े वुजू कौन से हैं, चेहरा, सर का मसा, हाथ कोनियों तक, बाजू और पांव टखनों तक, तो जो नरमी की राय है उनका तसव्वुर ये है कि चूंकि रोज़मर्रा ज़िंदगी के गुसल में ये आज़ाए वुजू तर हो जाते हैं, गीले हो जाते हैं, और अगर उन पर गुसल के दौरान कोई बाल बराबर इलाका खुश्क ना रह जाए तो इस तर हो जाने की बुनियाद पर खुद से खुद वुजू गुसल से हो जाता है, और उनके नज़दीक गुसल के बाद या गुसल से पहले अलग वुजू करना ज़रूरी नहीं है। ये नरम तरीन राय में
रोजमर्रा जिंदगी का गुसल, मैं पाकी का गुसल नहीं कह रही हूं, रोजमर्रा जिंदगी का गुसल वुजू के लिए कफायत करेगा। और डेली बाथ के बाद बगैर ऑर्डर में वुजू किए उनके नजदीक रूटीन रोजमर्रा गुसल के बाद नमाज अदा हो सकती है। यह नरम तरीन राय है, लेकिन अक्सर आयमा और फुकहा के नजदीक ये राय दुरुस्त नहीं है, और मेरी राय भी यही है। क्योंकि आप देखें, अभी मैंने आपको बताया वुजू के लिए एक खास तरतीब जरूरी है, एक खास ऑर्डर जरूरी है। पहले हाथ का धोना, कुली, नाक, चेहरा, बाजू, मसा, पांव। तो जब हम रोजमर्रा गुसल कर रहे होते हैं तो हम ये तरतीब मद्देनजर नहीं रखते। तो लिहाजा सिर्फ और सिर्फ गुसल का करना जो नरमी की राय है वो दुरुस्त नहीं है। गुसल वुजू के लिए काफी नहीं है। रोजमर्रा जिंदगी का गुसल वुजू के लिए कफायत नहीं करेगा। दूसरी राय जो दरमियानी राय है कि अगर गुसल से पहले वुजू कर लिया जाए, मैं फिर पाकी के गुसल की बात नहीं कर रही, डेली लाइफ के रूटीन गुसल की बात कर रही हूं, अगर गुसल से पहले वुजू कर लिया जाए और फिर शर्मगाह को हाथ ना लगे वुजू के दौरान, या गुसल करने के बाद वुजू कर लिया जाए तो वुजू हो जाएगा, लेकिन गुसल के बाद अलग वुजू जरूरी है। और ये वुजू कपड़े पहनने से पहले बरहना बेलिबास हालत में गुसल के बाद भी कर लिया जाए तो वुजू हो जाएगा और इससे नमाज पढ़ी जा सकती है। ये दूसरी राय, ये दरमियानी और मोतदिल और बैलेंस्ड राय। तीसरी और सख्त तरीन राय, उनके नजदीक जब कोई शख्स बरहना या बेलिबास होता है तो सिर्फ बेलिबास होने ही में वुजू नहीं होता। तो इस सख्त राय में यह है कि वुजू गुसल करने के बाद, कपड़े या लिबास पहनने के बाद अलग से वुजू करना जरूरी है, तब नमाज के लिए वुजू होगा। उनके नज़दीक अगर कपड़े पहनने से पहले गुसल कर लेने के बाद बरहना नहाने ही की हालत में गुसल किया तो चूंकि बेलिबास हैं तो उनके नज़दीक वुजू नहीं होगा और कपड़े पहनने के बाद वुजू करना ज़रूरी होगा। ये तीन आरा हैं। अक्सर उलमा, जमहूर उलमा के नज़दीक दूसरी राय भी काबिले कबूल है। तो गोया गुसल कर लेने के बाद एंड में अगर वुजू कर लिया जाए तो वो काफी होगा। गुसल के बाद एंड में वुजू करना इसलिए बेहतर होगा कि बस औकात गुसल के दौरान शर्मगाह या प्राइवेट पार्ट्स को हाथ लग जाता है, और बस औकात गुसल के दौरान कुछ पेशाब के कतरे वगैरह भी खारिज हो जाते हैं। तो लिहाजा गुसल करने के बाद एंड में वुजू किया जाएगा और ये नमाज के लिए काफ़ी होगा। तो ये तीन आरा हैं, आप इसमें से जो चाहे उठा सकती हैं, लेकिन बेहतर है कि पहली राय से फ़ायदा ना उठाया जाए और कम से कम अलग से वुजू ज़रूर किया जाए। बाब नंबर दो, मर्द का अपनी बीवी के साथ गुसल करना। हदीस नंबर 187, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि मैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों एक बर्तन से गुसल करते थे, और वो बर्तन क्या था, एक कधा था, यानी बड़ा प्याला जिसे फरका भी कहा जाता है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, मदनी दौर है, हयात तैयबा में गुसल का तरीका, ज़ाती मसाइल जो हैं वो बता रही हैं, और ये फरमा रही हैं कि एक ही बर्तन से गुसल किया जा रहा है। वो जैसे मैंने आपको वुज़ू के लिए बताया था कि एक ही बर्तन से वुज़ू करते थे,
तो दिस डजंट इम्प्लाई एंड दिस डजंट मीन ऑटोमेटिकली कि एक ही वक्त पे भी हो रहा था. बर्तन एक का तस्करा किया जा रहा है तो इस हदीस की शरह में सबसे पहली वजाहत तो ये है कि बर्तन एक होता था लेकिन औकात फर्क होते थे. यानी पहले एक गुसल करके उसी बर्तन के पानी से गुसल करके कुछ पानी छोड़ के रुखसत और उसी पानी बचे हुए पानी से दूसरा गुसल कर लेता था. इसका मकसद क्या है? दो बातें बताना. एक तो ये कि मुस्तामिल पानी, गुसल के लिए इस्तेमाल किया हुआ पानी पाक है और गुसल के लिए इस्तेमाल किया हुआ एक शख्स का मुस्तामिल पानी पाक है, उसको दूसरा शख्स इस्तेमाल कर सकता है. दूसरा बताना ये मकसद है कि कदहा या फरक, वो बर्तन जिससे दो अफराद गुसल करते थे. अरबी जबान में कदहा ऐसे बर्तन को कहते हैं जो लगभग 3 सा के बराबर हो. पीछे हम बात कर चुके हैं कि एक सा जो है वो 2.5-3 किलो और सेर के बराबर होता है. पीछे बात हो चुकी है ना. तो हज़रत आयशा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पाकी और तहारत का बहुत ज़्यादा हसासियत से एहतमाम करते हैं, वो अगर ऐसे बर्तन से गुसल करें जिसमें तकरीबन 3 सा पानी आ रहा है, तो क्या पता चल रहा है कि एक फर्द ने फिर तकरीबन 1 से 1.5 सा पानी इस्तेमाल किया. तो मिनिमम अमाउंट ऑफ वाटर जिसके साथ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुसल कर लेते थे और पाकी और तहारत इंश्योर हो जाती थी, वो 1.5 या 1 सा पानी है. दूसरा तसव्वुर के एक ही बर्तन से एक ही वक्त में गुसल करना. तो ये हासिल करनी है और जगह भी और कोई नहीं है, कोई प्राइवेसी का एहतमाम भी नहीं है, तो उस हालत में एक ही जगह और एक ही बर्तन का एहतमाम हो सकता है बशर्ते के सतर खुला ना हो और एक दूसरे के सतर पर तेरा दूसरी तरफ करके या किसी कपड़े का एहतमाम करके अपने पर्दे का एहतमाम करके गुसल का तरीका अपनाया जाए. बाब नंबर 3, 1 सा या उसके करीब पानी से गुसल करना. पीछे हम किताबुल वुजू में वजाहत से बात कर चुके हैं. अरबी जबान में मयरिंग सिस्टम जो है वो सा और मुद के पैमाने जो हैं वो लिक्विड को मयर करने के लिए हम देख चुके हैं. और वैसे भी वजन का पैमाना सा और मुद का पैमाना है और मैं कन्वर्जन भी बता चुकी हूँ, 2.5-3 सेर किलो, ये कन्वर्जन्स पे बात हो चुकी है. हदीस नंबर 188 हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि उनसे जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ल जनाबत की कैफियत पूछी गई तो उन्होंने 1 सा के बराबर पानी का बर्तन मंगवाया, उससे गुसल किया, उसे अपने सर पर बहाया, पानी बहाया. दौरान गुसल हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और सवाली के दरमियान पर्दा हायल था. शरा में कोई शर्म नहीं है. उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से गुसल का तरीका पूछा गया था तो उन्होंने ज़बानी नहीं बताया, उन्होंने एक्चुअली डेमोंस्ट्रेट करके बताया, क्योंकि डेमोंस्ट्रेशन जो है इस चीज़ को किसी भी मामले को ज़्यादा क्लैरिटी देने और उसको अच्छी तरह समझाने और याद रखने का जरिया बन जाती है. और मिनिमम अमाउंट ऑफ पानी क्या था? 1 सा और पर्दे का एहतमाम है. हदीस नंबर 189 हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि उनसे किसी शख्स ने
गुस्ल के बारे में पूछा तो उन्होंने कहा क्या तुझे एक सा पानी काफ़ी है। वो दैट पर्सन वॉज लाइक थोड़ा सा हैरान था और वो कह रहा था कि अच्छा तुम्हें एक सा पानी काफ़ी हो जाता है। एक दूसरा शख्स बोला मुझे तो काफ़ी नहीं होता। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया ये मकदार, कितनी मकदार, एक सा पानी की मकदार उस शख्स को काफ़ी हो जाती थी जिसके बाल भी तुमसे ज़्यादा थे और वो ख़ुद भी तुझसे बेहतर, यानी कौन, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला ने एक कपड़े में हमारी इमामत फरमाई। गोया सहाबा इकराम से जब पाकी और तहारत गुस्ल के बारे में पूछा गया तो उन्होंने फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए एक सा पानी इस्तेमाल करने की तस्दीक की। और जब किसी ने हैरत का तस्करा किया कि हमारे लिए तो मुझे लगता है कि मैं एक सा में गुस्ल कर ही नहीं सकता, तो फिर उन्होंने कहा कि अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सबसे ज़्यादा पाकी और तहारत के मामले में हसास थे और सेंसिटिव और ओवर कॉशस और ओवर केयरफुल थे, इफ़ इट वॉज लाइक सफिशेंट फॉर हिम तो हमें तो ज़रूरी काफ़ी होगा। असल में ये वो दौर था जब पानी की किल्लत थी और पानी आसानी से सहूलत से हमारे घरों में तो वाटर टैंक्स भी लगे हुए हैं और पानी के सिस्टम्स भी आते हैं और प्रेशर पंप्स भी लगे हुए हैं और खुल के नलों में पानी बहता है, तो हमें शायद पानी की उतनी कदर नहीं होती। उस ज़माने में जहाँ ये पानी नहीं था तो मजबूरी के तहत वो मिनिमम अमाउंट ऑफ पानी जो है वो बताया जा रहा है जिससे पाकी और तहारत इंश्योर की जा सकती है अगर अच्छे ध्यान के साथ की जाए। और दूसरी बात ये कि हमें ये भी पता चलता है कि पानी के ज़िया और इसराफ से बचना भी कितना पसंदीदा है। हदीस नंबर बाब नंबर 4, सर पर पानी 3 दफ़ा बहाने का बयान। हदीस नंबर 190, हज़रत जुबैर बिन मुतइम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं तो अपने सर पर 3 दफ़ा पानी बहाता हूँ। ये कहकर आपने दोनों हाथों से इशारा किया। अगेन डेमोन्स्ट्रेशन के साथ ये मामला करना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर के धोने के मैंने आपको 3 तरीके बताए हैं। एक तो सारे सर को ही 3 दफ़ा धोना, स्पेसिफाई करके अलग हिस्से नहीं बनाना। फिर सर के दो हिस्से करना, राइट हाफ और लेफ्ट हाफ, पहले दाएं हिस्से को 3 दफ़ा धोना फिर बाएं हिस्से को 3 दफ़ा धोना। और तीसरा, सर के 3 हिस्से कर लिए जाएं, सेंट्रल पार्ट, दरमियाना हिस्सा, राइट पार्ट और लेफ्ट पार्ट, और तीनों हिस्सों को अलग अलग से 3 दफ़ा धोना। जितने ज़्यादा पार्ट्स होंगे उतना ज़्यादा ध्यान, उतना फोकस, उतना कंसंट्रेशन और एहतमाम इस बात को इंश्योर करेगा कि कोई हिस्सा खुश्क नहीं रह गया। बहरहाल 3 दफ़ा पानी बहाना सुन्नत से साबित है, ये मुस्तहब है, लेकिन 1 दफ़ा पानी बहाना वाजिब है। और 1 दफ़ा पानी बहाना ऐसे वाजिब है कि बालों के खलाल के साथ ये इंश्योर हो कि कोई बाल बराबर इलाका खुश्क ना रह जाए। मैं फिर दोहरा रही हूँ, 1 दफ़ा बहाना वाजिब है, 3 दफ़ा बहाना सुन्नत और मुस्तहब है। बाब नंबर 5, नहाते वक्त हिलाब, इसको एक तर्जुमे में दही कहा जा रहा है, या खुशबू से इब्तिदा करना। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ल के लिए हिलाब के इस्तेमाल का तस्करा किया जा रहा है। हिलाब के मुख्तलिफ तर्जुमे बताए गए हैं। हिलाब का एक मतलब एक ख़ास किस्म का बर्तन है। इस बर्तन की मकदार 1 सा पानी है। एक ख़ास किस्म का लकड़ी का बना हुआ प्याला या बर्तन जो 1 सा पानी होल्ड या कंटेन करता है उसको अरबी जबान में हिलाब कहा जाता है। दिस मीन्स व्हाट, कि आप 1 सा कंटेनर वाले बर्तन से गुसल करते थे, 1 सा पानी गुसल के लिए कफायत करेगा। हिलाब का दूसरा तर्जुमा खुशबू, कोई खुशबू, कोई परफ्यूम्स जो खुश्क मेवा जात से निकाली जाती है, या अरके गुलाब को भी हिलाब कहा गया है। जो अगर आप तर्जुमे के हवाले देखें तो उसमें तो गोया खुशबू परफ्यूम्ड बॉडी वॉशेस और परफ्यूम्ड सोप्स का इस्तेमाल करना भी आगे जाके है इसके गुसल के हवाले से, इसमें वजाहत से बात होगी। तो आपने 1 सा पानी का बर्तन मांगा,
गोया गुसल के लिए, जैसे हमने वुजू के लिए पढ़ा था, पानी मंगवाया भी जा सकता है, इसमें मदद भी ली जा सकती है, मदद की भी जा सकती है, और मदद मांगना गलत भी नहीं है। और आपने तीन हिस्से करके सर को धोया, लेकिन बालों को जड़ तक पानी इंश्योर करने का तरीका इख्तियार किया है। हदीस नंबर 191 हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गुस्ल उसने जनाबत करने का इरादा फरमाते थे तो कोई चीज़ मिसल हिलाब वगैरह मंगवाते थे और उसे अपने हाथ में लेकर पहले सर के दाएं हिस्से से इब्तिदा करते थे, फिर बाएं जानिब लगाते थे, उसके बाद अपने दोनों हाथों से तालू पर मालिश करते थे। गोया यहाँ हम देख रहे हैं कि आप हिस्सों के सर के हिस्से करके उसको धो रहे हैं। बाब नंबर 6, हम बिस्तर होने के बाद दोबारा बीवी के पास जाना। आगे चलने से पहले मैं आपको बताती चलूँ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे ज़्यादा गालिब, आपकी प्री डोमिनेंट सुन्नत तो ये थी कि आप जिस्मानी ताल्लुक और मुबाशरत से फारिग होने के बाद फौरी वुजू और फिर गुसल करते थे। लेकिन ऐसे मौके मौजूद हैं उम्मत की आसानी के लिए, सहूलत के लिए, कुछ मजबूरी की हालतों को एक लचक और छूट देने के लिए कि आप सिर्फ वुजू करके सोए और आपने सुबह उठ के गुसल किया। गोया वुजू के बग़ैर सोना जिस्मानी ताल्लुक और अज़वाजी ताल्लुक के बाद रफ़ाए हाजत, रफ़ाए हाजत के बाद इस्तिंजा, फॉलोड बाय वुजू, ये तीन काम किए बग़ैर सोना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुअक्कदा के ख़िलाफ़ है। अव्वल तो आप जल्द अज़ जल्द गुसल फरमाते, लेकिन अगर आपने कुछ मौक़ों पर गुसल नहीं भी किया तो रफ़ाए हाजत, इस्तिंजा और वुजू किए बग़ैर सोना आपने कभी अपनी ज़िंदगी में ये तरीका नहीं अपनाया। कम अज़ कम वुजू करके सोना ज़रूरी है, लेकिन गुसल करना भी सुन्नत के करीब और मुस्तहब और अफसल है। मेडिकली भी, साइंटिफिकली भी, गंदगी और पाकी, गंदगी को दूर करने, नापाकी को दूर करने और गुसल को जल्द अज़ जल्द इंश्योर करने, और वैसे जैसे हमने जादू के अहकामात और जादू से बचने और जादू के तोड़ के लिए भी बात की थी कि पाकी और तहारत को इंश्योर किया जाए, तो जल्द अज़ जल्द गुसल करना ये हर किस्म से बेहतरीन और तोड़ का तरीका है। तो बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यहाँ पर तरीका ये पता चल रहा है कि दूसरी दफ़ा ताल्लुक और सोहबत करने से पहले गुसल किए बग़ैर ताल्लुक कायम किया जा सकता है। एक ही ज़ौजा के साथ या एक के अलावा दूसरी ज़ौजा के साथ भी ताल्लुक गुसल से पहले कायम किया जा सकता है, लेकिन कम से कम वुजू ज़रूरी है। तो सबसे पहली बात जो वाज़े तौर पर पता चल रही है कि हर जिस्मानी ताल्लुक के बाद वुजू का करना कम से कम शर्त है। अगर गुसल हो जाए तो मुस्तहब है, लेकिन एक ही रात में एक से ज़्यादा दफ़ा जिस्मानी ताल्लुक कायम करने के लिए कम से कम वुजू वाजिब और गुसल किए बग़ैर भी दूसरा ताल्लुक कायम किया जा सकता है। हयात तैयबा में अज़वाज मुतहरात की तादाद कसीर बताई गई है। हमें पता चलता है कि अज़वाज मुतहरात की तादाद 9 बताई गई है, और फिर इसमें अगर हम देखें तो दो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हरम में लौंडियाँ भी थीं जिनके साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमत्तो फरमाया। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसलिए कुछ ऐसे वाक़यात मौजूद हैं जब आपने एक ज़ौजा मोहतरमा से ताल्लुक़ कायम करने के बाद वुज़ू किया और फिर दूसरी ज़ौजा मोहतरमा के साथ ताल्लुक़ कायम किया तो ये गुसल के बग़ैर किया जा सकता है। जहाँ नरमी और सहूलत और छूट है वो तसव्वुरात पहुँचाने चाहिए, और साथ के साथ जो चीज़ें मुस्तहब और अफ़ज़ल हैं और सुन्नत मुअक्कदा से साबित हैं उनको भी लोगों तक पहुँचाना ज़रूरी है। अल्लाहुम्मा जअलनी मिनत तव्वाबीन वजअलनी मिनल मुतताखिरीन
रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमा इन्नका अंतुल वहाब। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक। सुभान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन।